अब इसमें क्या हो गया? भाई ठीक कर दो यार, दोबारा खड़ा हो गया। देखो तो क्या हो गया, इसमें तमाशा हो गया पूरा यार। आप एक बार सही कर चुके, खड़ा हो जाता, अपनी बार और सही हो जाएगा, काम चल जाएगा हमारा कुछ दिन के लिए, और मैं कर दूँ हमारी। अरे फ्रैंक भाई, ऐसा नाले फेंक दो, तो ठीक नहीं, ये नया नहीं लगाएंगे। इसे उठा के नाले फेंक दो। अरे नहीं फ्रैंक भाई, रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो। When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall? It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to rise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, words when the heart is filled with doubt, when the light is covered by clouds. हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल वंस अगेन। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ आज दो लोगों के साथ। ये है अंकुर भाई और ये है बिट्टू। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। अंकुर भाई का आज एक कंप्यूटर बनने वाला है। और अंकुर भाई, आपकी क्या डिमांड थी कि कंप्यूटर कैसा बनना चाहिए? डिमांड ये थी कंप्यूटर हमारा अच्छा होना चाहिए, मतलब उसका प्रोसेसर अच्छा हो, हाँ। और कभी कंप्यूटर हमारा हैंग ना करे, हमारा जो काम है कॉलेज का वो लगातार चलता रहे। बेसिकली ऑफिस के लिए कंप्यूटर चाहिए था जो बिल्कुल भी हैंग नहीं होना चाहिए। और राइजन सीपीयूज की कीमतें आप लोग देख रहे हैं कहाँ जा रही है। कॉलेज के नाम भी लो ना, कॉलेज का नाम भी लो। अरे हाँ, कॉलेज जीएसएम इंटर कॉलेज में वर्किंग है सर। हाँ, एड्रेस भी बता दीजिए आप। जीएसएम इंटर कॉलेज पूरे बरेली में फेमस है, बताने की कोई जरूरत है नहीं। अच्छा, तो ये भाई उन्हीं स्कूल के प्रिंसिपल है, तो उन्हीं का सीपीयू बनना है। तो हमने कहा भाई ये सीपीयू अच्छा बनना चाहिए, तो हमने सबसे पहले ले लिया है इंटेल का i3 10th जनरेशन 10105 सीरीज का। ये 10100 का नहीं है। और फिर हमने लिया है 500 GB की SSD जो कि काफी अच्छी है, NVMe है। और यहाँ पे बिट्टू भाई हमें समर्पित कर रहे हैं। पता है बिट्टू भाई क्या है? चुतिया समझा मेरे को। मदरबोर्ड। अच्छा, ये पता है बिट्टू को, ये एक मदरबोर्ड है। ऑब्वियस सी बात है, गेम वगैरह खेलते रहते हैं तो पता ही है। तुम्हें अच्छा लग रहा है ना? मतलब हाँ। बढ़िया लगा है कि सीपीयू जो लगा है। हाँ। चलो एटलीस्ट कुछ लोग सेटिस्फाई है, वरना कई लोग गालियां दे रहे थे मुझे अबे साले, जब मैं राइजन को मना किया था। बट इट्स टोटली फाइन। हम लोग इंटेल के साथ इसलिए जा रहे हैं क्योंकि रीजनेबल प्राइस 12,500 रुपए में मिल गया है। उसमें हमें 2% का कुछ डिस्काउंट भी मिला हुआ है। प्राइसिंग इधर लिख के आ रही होगी। और ये है 8 GB 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम। हमने 3208 मेगाहर्ट्ज इसलिए ली क्योंकि सीपीयू ही हमारा 2999 समथिंग गीगाहर्ट्ज को सपोर्ट करता है। कैबिनेट कैसा लगा बिट्टू? कैबिनेट काफी अच्छा था, मतलब उसकी आगे का लाइट का सिस्टम काफी अच्छा। शानदार लगा मुझे। अभी बनाते हैं फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों रात के 1 बज रहे हैं और अंकुर और बिट्टू दोनों के दोनों जा चुके हैं। अब इसके मैं विंडो डालता हूँ और फिर मिलते हैं विंडो डालने के बाद।
तो दोस्तों इस समय बज रहे हैं सुबह के 7:30 और जस्ट फिनिश हो गया ये पूरा का पूरा बिल्ड। मुझे जरूर बताइए कि कैसा लग रहा है। इसका फुल इंस्टॉलेशन अंकुर के घर पे होना है, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा दूंगा। कुल मिला के ज़्यादा टाइम लग गया इसके ड्राइवर्स को डालने के लिए, जो कि पुराने लैपटॉप में हम लोगों ने CD डाली और फिर जाके इसमें लैंड ड्राइवर्स डाले, तभी इसमें नेट चल पाया है। विंडोज़ डल चुकी है। मुझे तो बहुत सुंदर लग रहा है। बाय द वे LED की लाइट्स भी देख लीजिए आप, बहुत सारी। मैं बजट कैप बहुत ज़्यादा टाइट था और आप लोगों को बताइए ऑफिस बिल्ड है ऑफिस बिल्ड, ठीक है। तो पैसे की बहुत ज़्यादा कमी की वजह से जो बोर्ड डाला है उसमें ARGB और RGB हेडर नहीं है, क्योंकि अंकुर की सख्त हिदायत थी कि उसे लाइट नहीं चाहिए, उसे परफॉर्मेंस चाहिए। अगर आप लोग बोर्ड लें तो अगर आप 1000 रुपये 500 रुपये डाल के बोर्ड अगर ARGB वाला मिल जाए तो वो ले लीजिए, ठीक है। दोस्तों कंप्यूटर हो चुका है इंस्टॉल और सबसे ज्यादा चीज जो हमें पसंद है वो है इसके कपड़े उतारना। क्योंकि हम सब जानते हैं कपड़े उतारने में जो मजा है नहाने से पहले वो किसी और चीज नहीं। तो अंकित भाई कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया, मजा आ गया। अंकुर भाई कैसा लग रहा है? एकदम भैया मुझे तो ऐसा लग रहा है सबसे अच्छा मुझे इसमें लग रहा है कि लाइट तो है लेकिन इसमें चार आता है MSI के लोगो। अच्छा भाई द वे मैं आप सब लोगों को बता देता हूँ कि इसको हम अलग कर सकते हैं, जो कि अंकुर भाई ने गलती से अलग कर दिया था। मुझे लग रहा था कि शीशे की सफाई कैसे होगी, तो इसको बस आगे की तरफ खींच देना है और पूरी सफाई हो जाती। नहीं अब मत करके मत दिखाओ, करके मत दिखाओ। तो अंकुर भाई फाइनली खुश हो? बहुत ज्यादा बढ़िया लगा कंप्यूटर? महसूस कर रहे हैं आप? बहुत अच्छा, एकदम बढ़िया। तो ऑफिस पर्पस का था ये कंप्यूटर। ऐसा ऑफिस में किसी कंप्यूटर को देखा इस तरह से रखा हो? तो सिर्फ ऑफिस में ही केवल बच्चों के जो फॉर्म वगैरह आएंगे वही भरने के लिए, बस तो फॉर्म भरने के लिए उन्होंने ये कंप्यूटर लिया है। इस कंप्यूटर की प्राइसिंग आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रही होगी। और अगर वीडियो किसी भी तरीके से अच्छा लगा हो तो मस्ट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अगर कहीं भी नॉलेज मिली हुई हो तो बाय कर दे। बाय, गुड बाय बाय बाय। रुपया 500 रुपये डाल के बोर्ड आपको ARGB वाला मिल जाए, क्या सोच रहे हो? बोलिए। उम्मीद आ रही है ना। क्या करो, तेल डाल ले कीबोर्ड में। डालना भाई, तेल निकल जाएगा। मैं तो नहीं बोलना काम कर। बेसिकली ऑफिस के लिए कंप्यूटर चाहिए था। तो सेक्सी लग रहा है यार ये।
MSI का लोगो बहुत बढ़िया है।